हाँ समीर बोल। हाँ भाई पेट खराब हो गया। हाँ भाई मॉल आए थे, थोड़ा पेट खराब हो गया। अच्छा पेट खराब हो गया हाँ अभी अभी जब हो रहा है तो हम रुक नहीं रहे हैं। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या। सब हंस रहा है भाई, देख ना। उसको सांस तो लेने दे बे। सब हंस रहा है। It's my life, it's now or never. भाई ते कोएस्ट आया ना? नहीं पहली बार आया हूँ, हमको बाथरूम जाना है। हमको बाथरूम जाना है, ठीक है। हाँ राकेश बोल, सुनाई दे रहा है? भाई ते कोएस्ट आया ना? भाई हमको बाथरूम जाना है, हमको फट आ रहा है बार बार। मेरा पेट खराब हो गया भाई। नहीं मतलब ऐसा सीन है ना, हमको अभी सुबह से फट हो रहा है भाई, ऐसा नहीं कि अभी हो रहा है। ठीक है। हाँ सौरभ, अबे फटिंग हो रहा है भाई सुबह से ऐसा। प्रीति का मम्मी के घर क्या खिला दिया, भाजी भाई अच्छा तो बहुत लगा हमको, दो प्लेट खा लिया एकदम। उसके बाद से होते ही आ रहा है। तोबा तोबा तोबा, सारा मूड खराब कर दिया। क्या करें, बाबा जी का चूरन। बाबा जी का चूरन से क्या होगा? हमको लग रहा था कोई अभिशाप दे दिया हमको, मतलब होते ही जा रहा है, होते ही जा रहा है। तो रुकने का नाम ही ले नहीं रहा है। हक दिया। अब तक तो मुझे लगा सिर्फ पाद रहा है, लेकिन ना भाई, हक दिया। खत्म।